अमेज़न रेन फॉरेस्ट में 3 मिलियन से ज्यादा स्पीशीज ऐसी है जो अनडिस्कवर्ड है। अमेज़न रेन फॉरेस्ट खूबसूरती में जितना आगे है उससे 2 गुना ज्यादा खौफनाक भी है। इस जंगल में ऐसे ऐसे जानवर मौजूद हैं जिनके बारे में आप सोच भी नहीं सकते। ग्रीन एनाकोंडा दुनिया का सबसे बड़ा सांप है जो अमेज़न के जंगलों में पाया जाता है, जो बड़े से बड़े जानवर को भी निगल जाता है। दुनिया का सबसे बड़ा मगरमच्छ ब्लैक कैमन भी पाए जाते हैं जो बड़े से बड़े जानवर को पल भर में मार सकता है। जो दुनिया का सबसे बड़ा मगरमच्छ है जिसकी लंबाई 9 फुट से लेकर 20 फुट तक लंबी होती है। और ऐसे ही वीडियो के लिए साइंसपीडिया को फॉलो